बीबीसी दुनिया में आज देखिए सरहदों में बटा प्यार। जन्म जन्म जिउला संगई। मुश्किलें झेलता भारत और भूटान के लोगों का प्यार। भारतीयों से शादी को लेकर भूटान में क्यों है सख्त नियम, देखेंगे कवर स्टोरी में। स्वागत है आपका बीबीसी दुनिया में, मैं हूं सारिका सिंह। क्यों परवान नहीं चढ़ पा रहा दो देशों के लोगों के बीच का प्यार, देखेंगे कवर स्टोरी में, लेकिन पहले हेडलाइंस। बीबीसी की नई दिल्ली और मुंबई दफ्तरों पर आयकर विभाग का सर्वे जारी। आयकर विभाग की कार्रवाई पर बीबीसी ने कहा है कि वो अधिकारियों के साथ कर रही है पूरा सहयोग। एडिटर्स गिल्ड ऑफ इंडिया ने इस कार्रवाई पर जताई चिंता। तुर्की और सीरिया में आए भूकंप से मरने वालों की संख्या हुई 40,000। तुर्की में भूकंप प्रभावित लोग भयानक ठंड में खुले आसमान के नीचे बिता रहे हैं रातें। भूकंप के बाद सीरिया में तुर्की के रास्ते पहली बार पहुंची मदद। साल 2035 से कई यूरोपीय देशों में नहीं बिक सकेंगी पेट्रोल और डीजल कारें। यूरोपीय संघ ने पास किया विधेयक। यूरोपीय यूनियन कर रहा है कार्बन न्यूट्रल इकोनॉमी बनाने की तैयारी। रूस यूक्रेन युद्ध के मुद्दे पर हो रही है नेटो की बैठक। नेटो प्रमुख ने कहा यूक्रेन कर रहा है ज्यादा गोला बारूद का इस्तेमाल। इनमें से कुछ अहम खबरों की चर्चा आज बीबीसी दुनिया में। बीबीसी की नई दिल्ली और मुंबई दफ्तरों पर भारतीय आयकर विभाग के सर्वे जारी हैं। आयकर विभाग की कार्रवाई पर बीबीसी ने कहा है कि वो अधिकारियों के साथ पूरा सहयोग कर रही है। साथ ही कहा है कि उम्मीद है कि जल्द स्थिति सामान्य हो जाएगी। सर्वे के बाद कांग्रेस समेत कई विपक्षी पार्टियों ने इस कदम की आलोचना की है और कहा है कि मोदी सरकार का ये हताशा में उठाया गया कदम है। वहीं भारतीय जनता पार्टी ने कहा है कि ये कार्रवाई कानून के दायरे में है। एडिटर्स गिल्ड ऑफ इंडिया ने बयान जारी करके कहा है कि वो आयकर विभाग की इस कार्रवाई से बेहद चिंतित है। साथ ही ये भी कहा कि सरकारी नीतियों की आलोचना करने पर सरकारी एजेंसियों का इस्तेमाल करके प्रेस को परेशान करने का ये ट्रेंड चल रहा है। और अब बात हमारी कवर स्टोरी की। प्यार सरहदें नहीं देखता, लेकिन दो पड़ोसी देशों के लोगों के बीच का प्यार सरहदों की वजह से मुश्किल में पड़ गया है। ये दो देश हैं भारत और भूटान। क्यों देश का कानून इसके आड़े आ रहा है, देखेंगे कवर स्टोरी में। भूटान और भारत के संबंध हमेशा से अच्छे रहे हैं। दोनों देशों की दोस्ती की मिसाल दी जाती है। लेकिन भूटान के लड़के और लड़कियां भारत में शादी करने के बाद कई तरह की चुनौतियों से जूझ रहे हैं। सरहद पार प्रेम चुनौतियों के बीच जगह बना तो रहा है, लेकिन इसका इम्तिहान खत्म होने का नाम नहीं ले रहा है। भूटान और भारत की सरहद से वैलेंटाइंस डे पर देखिए बीबीसी संवाददाता रजनीश कुमार की खास रिपोर्ट। पूरन जी, ये जो जयगांव का खोखला गांव है जी, और ये भूटान है, आपका बचपन यहीं बीता, तब क्या ये ऐसी दीवार थी? जी था नहीं पहले। ये दीवार आइडिया में 15-16 साल हुआ, ये 16-17 साल हो गया ये दीवार लगा के। उससे पहले पूरा ओपन था ये। हम लोग यहीं से, जो छोटा था हम लोग यहीं से पूरा भूटान जाता था खेलने कूदने के लिए। भूटान का लोग यहाँ पर आता था, तो जो बाहर वाला होता है उसको मालूम ही नहीं था कौन साइड भूटान है कौन साइड इंडिया, पूरा का पूरा ओपन था। भूटान और भारत की सरहद पहली नज़र में देखें तो ऐसा नहीं लगता है कि कोई अंतर्राष्ट्रीय सीमा है, लेकिन आप इस गेट को पार कर दूसरी ओर जाने की कोशिश करेंगे तो जल्द ही अंदाज़ा हो जाएगा कि यह कोई पड़ोस का शहर नहीं बल्कि अलग देश है। पूर्वी भूटान के हुंसी कर्मा किल्ले को बखूबी पता था कि वह प्रेम के लिए अंतर्राष्ट्रीय सीमा लांघ चुके हैं। कर्मा ने 2019 में भूटान से सटे भारत के बक्सा हिल की छोकी डुक्पा से प्रेम विवाह किया था। 2020 में जब कोविड महामारी आई तो कर्मा भारत के बक्सा में ही थे और भूटान ने बॉर्डर बंद करने की घोषणा कर दी थी। पूरे लॉकडाउन में कर्मा भारत में ही अपनी बीवी के साथ रहे। इसी दौरान उनकी पत्नी छोकी डुक्पा ने एक बच्चे को जन्म दिया। अब बच्चा 1.5 साल का हो गया है। कर्मा किल्ले के परिवार से मिलने के बाद लगता है कि उनका प्रेम दो देशों के बीच बंट गया है। छोकी डुक्पा भले कर्मा की बीवी हैं, लेकिन भूटान की नागरिकता मिलना मुश्किल है। यहाँ तक कि उनके बच्चे को भी भूटान की नागरिकता हासिल करना कठिन है। नागरिकता तो अब दूर की बात हो गई है। यहाँ तक कि कर्मा अपनी बीवी को भूटान ले जाते हैं तो हर दिन 1200 रुपये भूटान सरकार को सस्टेनेबल डेवलपमेंट फीस देनी पड़ती है। नागरिकता तो अभी मुश्किल है, फिलहाल तो पता नहीं, क्योंकि हमने एमसी के लिए अप्लाई किया था, मैरिज सर्टिफिकेट,
उनमें बहुत वक्त भी लगा और अभी अंडर प्रोसेसिंग में है, वो चल रहा है। तो इंटरव्यू भी दे दिया, वो लेके गया है अंदर, तो बच्चों के साथ लेके गया, तो कोर्ट में गया, हाई कोर्ट में। तो इंटरव्यू का और रिजल्ट अभी तक नहीं आया। मेरिट सर्टिफिकेट उसके बाद आ जाएगा तो आने जाने में तो दिक्कत नहीं होते। जो भी है वैसे कि परमिट जैसा जो अभी जो पेमेंट का सिस्टम चल रहा है वो भी नहीं करना पड़ता है, इसलिए थोड़ा सुविधा होता है। जन्म जन्म। भूटान की सरहद पर स्थित पश्चिम बंगाल के जयगांव के खोखला इलाके में आइए तो पता चलता है कि प्रेम के मारे केवल कर्मा नहीं हैं बल्कि दर्जनों लोग हैं। जयगांव की पेंजो डुक्पा ने भूटानी से ही शादी की थी। लव है ना, प्यार ऐसा चीज है कि सिटीजन को देख के नहीं करते हैं, मुझे ऐसा लगता है। प्यार हो जाता है तो प्यार होते समय तो ये भूटनी से इंडियन ये वगैरह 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 तो नहीं होता है। लड़की को मतलब वहाँ पे सिटीजनशिप के लिए तो सिटीजनशिप तो बात छोड़ दीजिए, एमसी के लिए भी मुश्किल है, टफ है। जिस तरह से भूटान के कर्मा किल्ले ने भारत की लड़की से प्रेम के लिए सीमा लांघी, उसी तरह भारत के पूजन छेत्री ने भूटान की छिमी डीका से इश्क के लिए सरहद की परवाह नहीं की। पूरन भूटान के नियमों को लेकर खफा रहते हैं। उन्हें लगता है कि भारत को इस मामले में भूटान से बात करनी चाहिए। हम लोग बॉर्डर में जो जयगांव का जो वो लोग जयगांव का पब्लिक का नजर से देखता है, जयगांव का पब्लिक भूटान में नहीं देता वो लोग। लास्ट टाइम यही तो हुआ, माँ का साथ जाने वाला था, क्या बोला इमिग्रेशन से ये लोग का आईडी कार्ड मांग रहा था, क्योंकि ये तो अंडर एज है, ये लोग का बर्थ सर्टिफिकेट स्कूल आईडी कार्ड है, तो इसलिए वो लोग का भी परमिट नहीं बना। इसका माँ भूटान का है दोनों का, लेकिन ये लोग को भी नहीं मिला जाने के लिए, यही हुआ था। नानी से नहीं मिल पा रहा है, वो नैनी इधर आता है। भूटान की सरहद से छिमी का घर इतना करीब है कि सरहद की दीवार पर बैठा कबूतर उड़कर आता है तो छिमी की छत पर ही बैठता है। छिमी अपने प्यार और परिवार से काफ़ी खुश दिखती हैं, लेकिन माँ को याद कर भावुक हो जाती हैं। हम लोग एक्चुअली भाग के शादी किया था। पहले तो बहुत गुस्सा हुआ था, मम्मी बोल रहा था मत करो, शादी मत करो, क्या होगा, तुम बहुत दूर जाओगे, क्योंकि मेरा अकेली बेटी हो तुम, ऐसे बोला था। मेरे को अभी तक तो दिक्कत नहीं होती है, पर मेरा हस्बैंड को बहुत प्रॉब्लम होती है, क्योंकि जब भी मैं घर जाऊं तो मैं अकेले जाना पड़ता है। वहाँ के लिए थोड़ा हम लोग को एमसी नहीं मिला है। माँ तो ज़्यादा ऊपर भूटान में रहते, तो यही प्रॉब्लम होता है कि जब भी मैं भेंट करने जाऊं तो मेरा पति मेरे साथ ले जा नहीं सकती हूँ, यही प्रॉब्लम होता है। माँ को तो बहुत मैं याद करती हूँ। भूटान में भारत के राजदूत रहे पवन वर्मा से पूछा कि क्या भूटान को शादीशुदा जोड़ों को लेकर थोड़ी उदारता नहीं बरतनी चाहिए। भूटान अपनी संस्कृति, अपनी अस्मिता के प्रति बहुत जागरूक है और वो ये चाहता है कि इंडिया के साथ बॉर्डर्स खुले ज़रूर हों, पर ऐसा ना हो कि भारत की जो आबादी है, अब भूटान की कुल आबादी क्या है, 1 मिलियन, 10 लाख लोग, और भारत की आबादी तो आप जानते ही हैं कि ऐसा ना हो कि खुला बॉर्डर होने के कारण से एक इतना बड़ा इन्फ्लक्स हो जाए भूटान में कि उनकी अस्मिता और संस्कृति ही जो वो चाहते हैं कि बनी रहे, वो एक बहुत ही मैं समझता हूँ पुरातन संस्कृति है। भूटान की मैरिज बिल 2017 को देखें तो पता चलता है कि वहां की सरकार अपने नागरिकों को देश से बाहर शादी करने के लिए प्रोत्साहित नहीं करती है। विदेशियों से शादी करने वाले भूटान के लोगों को राजनीतिक दलों, सेना और कुछ सरकारी नौकरियों में शामिल होने की अनुमति नहीं होती है। कोई भूटानी नागरिक अगर सरकारी नौकरी में है तो विदेशी से शादी करने पर उसे शादी के वक्त की पोस्ट से आगे प्रमोट नहीं किया जाएगा। भूटान और भारत के बीच की दोस्ती की मिसाल दी जाती है, लेकिन दोनों देशों के बीच वैवाहिक संबंध जटिलताओं से भरा हुआ है। पर प्रेम इन्हीं जटिलताओं के बीच पनप जाता है। भूटान अपनी पहचान को लेकर काफ़ी सतर्क है, लेकिन प्रेम किसी पहचान का मोहताज नहीं होता। वीडियो जर्नलिस्ट संदीप यादव के साथ रजनीश कुमार, बीबीसी जयगांव। मुसु मुसु हाँसी देऊ न लैलै, मुसु मुसु हाँसी देऊ, मुसु मुसु हाँसी देऊ न लैलै, मुसु मुसु हाँसी देऊ। और वक्त एक ब्रेक का है। ब्रेक के बाद दिखाएंगे तुर्की और सीरिया में भूकंप के बाद धुंधली पड़ती अपनों के जिंदा होने की उम्मीद। बीबीसी दुनिया में अब भी बहुत कुछ बाकी।
आप देख रहे हैं बीबीसी दुनिया, मैं हूं सारिका सिंह। सीरिया और तुर्की में विनाशकारी भूकंप आए 1 सप्ताह से ज्यादा हो चुका है। भूकंप ने दक्षिणी तुर्की और उत्तरी सीरिया के हिस्सों में काफी तबाही मचाई है। अब तक भूकंप से लगभग 40,000 लोगों की मौत हो चुकी है और सारा ध्यान उन लोगों पर है जो कड़ाके की ठंड में खुले आसमान के नीचे रहने को मजबूर हैं। देखिए बीबीसी संवाददाता लीज डुसेट की रिपोर्ट। एक आम सड़क पिछले सोमवार तक सुबह 4:17 सब कुछ दहल गया। 100 साल का सबसे तेज भूकंप, जिंदगी बिखर गई, लगभग कुछ भी नहीं बचा। लगभग यहां इन कुर्सियों पर इंतजार कर रहे लोग, कब्रिस्तान में बदल चुकी सड़क, इस मलबे में कहीं दफन हुए प्रियजन। बेहद मुश्किल दृश्य है ये, लेकिन हम काफी कुछ बयां नहीं कर सकते। धूल और बदबू, मौत की बदबू, यहाँ कई शव दबे हुए हैं। अभी वो लाश निकाल रहे हैं। ये मेरा भाई हो सकता है या ये कोई और हो सकता है। वो लाश को बाहर लाएंगे और हम उसकी शनाख्त कर लेंगे। फवाद अपने पूरे परिवार के शवों का इंतजार कर रहे हैं जो यहाँ रहते थे। 40 लोग। क्या कभी भी डर था कि ऐसा दिन देखना होगा? नहीं नहीं। एक हफ्ते बाद भी बॉडी बैग्स आ रहे हैं। हर बार एक परिवार की उम्मीद टूट जाती है कि उनके परिजन अभी भी जिंदा होंगे। संयुक्त राष्ट्र के टॉप 8 ऑफिसर ने राहत कार्य को सराहा है। 100 से ज्यादा देशों ने मदद भेजी, लेकिन डर है कि आगे क्या होने वाला है। अब इससे बड़ा डर ये है कि हमें पता चले कि सच में कितने लोग मर गए हैं। स्पेक्युलेट करना डर की बात है। सिर्फ ये सोचना कि मलबे के इन बड़े पहाड़ों के नीचे बहुत से लोग हो सकते हैं जो अब मर चुके हैं। कई लोग पूछ रहे हैं, क्या इतनी मौतें होनी थीं? तुर्की के राष्ट्रपति अर्दोआन कहते हैं कि वो ऐसी आपदा के लिए तैयारी नहीं कर सकते थे, लेकिन ये महिला मानती है कि उसकी बहन को बचाया जा सकता था। वो कहती है, सिर्फ एक नेता यहाँ पहुंचा, बाकी कहाँ हैं? मैं पहले दिन से यहाँ हूँ और अपने हाथों से मैंने लोगों को निकाला। बिल्डर्स पर भी उंगलियां उठ रही हैं। कुछ इमारतें गिरी, कुछ नहीं गिरी। हमारा विश्वास कहता है कि ये जीवन एक परीक्षा है। हम मानते हैं कि ये सभी के लिए एक सबक है। भगवान ने चाहा तो हम इसके बाद और मजबूत होंगे। एक हफ्ते बाद किसी के भी जिंदा निकलने की उम्मीद खत्म सी हो गई है। फिर भी हमें यहाँ कई ऐसे लोग मिले जिन्हें विश्वास है कि उनके परिजन इस मलबे में कहीं जिंदा हैं। राष्ट्रपति अर्दोआन सबको साल भर में एक नए घर का वादा कर रहे हैं। बड़ा वादा है, लेकिन जो यहाँ रहते थे उनकी यादें उन लोगों के साथ जिंदा रहेंगी जो बच गए। अभी दुख का वक्त है, लेकिन जैसे बचाव राहत में तब्दील हो रहा है, गिनती इस बात की भी होगी कि कितनी जिंदगियां तबाह हो गईं। वहीं उत्तर पश्चिमी सीरिया के विद्रोहियों के कब्जे वाले इलाके में भूकंप के बाद पहली बार संयुक्त राष्ट्र का प्रतिनिधिमंडल पहुंचा, जो तुर्की से यहाँ आया है। सीरियाई राष्ट्रपति बशर अल असद ने सीरिया में विद्रोहियों के इलाके में यूएन के राहत पैकेज को आने की इजाजत दी, जिसके लिए यूएन के महासचिव एंटोनियो गुटेरेश ने उनका शुक्रिया अदा किया। और वक्त एक ब्रेक का है। ब्रेक के बाद पैरा एथलीट एकता भ्यान ने कैसे चुनौतियों को पार कर बनाई अपनी राह। इनसे मुलाकात एक ब्रेक के बाद।
आप देख रहे हैं बीबीसी दुनिया, मैं हूं सारिका सिंह। पिछले कुछ सालों में विकलांग खिलाड़ियों ने भारत के लिए बेहतरीन प्रदर्शन किया। पैरा एथलीट एकता भ्यान एशियन गेम्स में भारत के लिए गोल्ड जीत चुकी हैं। एकता क्लब और डिस्कस थ्रो इवेंट में हिस्सा लेती हैं। बीबीसी इंडियन स्पोर्ट्स वुमेन ऑफ द ईयर के तहत मैंने एकता से बात की। मेरी जो डिसेबिलिटी है वो भी क्वाड्रिप्लेजिक डिसेबिलिटी है, जिसका मतलब है मेरे लोअर लिम्स आर कम्प्लीटली पैरालाइज्ड एंड माय अपर लिम्स आर पार्शियली पैरालाइज्ड। जब एक्सीडेंट हुआ तब स्पोर्ट्स क्यों चुना आपने? क्योंकि मुझे लगता है किसी को ये अंतिम ख्याल आएगा कि मुझे स्पोर्ट्स में जाना है अब। Even I was not aware that I can start a sports career, but it happened all of a sudden. 2013 में मेरा हरियाणा सिविल सर्विसेज का एग्ज़ाम क्वालिफाई हुआ और इसी तरह एक मेरा इंटरव्यू चल रहा था जो न्यूज़पेपर में पब्लिश हुआ और मेरे कोच हैं मिस्टर अमित सरोहा, उन तक वो पहुंचा सोशल मीडिया के थ्रू। तो ही कॉन्टेक्टेड मी एंड ही हिमसेल्फ इज़ अ पैरा एथलीट अर्जुन अवार्डी। ही आस्क्ड मी दैट इफ़ यू वांट टू जॉइन द स्पोर्ट्स नाउ। फिर मुझे लगा बहुत पढ़ाई हो गई है, जॉब मिल गई है, so I can explore the new fields, and in that direction I also wanted to be physical fitter और मुझे लगा कि एक नई अपॉर्चुनिटी आई शुड एक्सप्लोर इट। एक तो हाल में और पहले भी हमने विमेन इन स्पोर्ट्स को लेके बहुत सारी कंट्रोवर्सीज भी सुने हैं, बहुत सारे सवाल भी आते हैं कि महिलाओं को बहुत आगे नहीं बढ़ाया जाता या बहुत चीज़ें रोकती हैं। एक तो आप विमेन एथलीट, दूसरा आप पैरा एथलीट, तो कितनी मुश्किलें पेश आई होंगी? डिसेबल लोगों की तो आप, मैं कहूँगी कि आप अगर घर से बाहर भी निकलना है आपको, यू नीड अ टीम ऑफ पीपल। और बहुत से चैलेंजेस है क्योंकि हमारे कंट्री में अभी भी एक्सेसिबिलिटी इज़ अ बिग चैलेंज। यू वोंट फाइंड द रैम्प्स और द लिफ्ट्स एवरीवेयर। स्टेयर्स होती हैं, कहीं भी जाने से पहले बहुत R&D करनी होती है कि येस आई कैन गो एट दैट स्पेस और नॉट। तो जो एक एक्सेसिबिलिटी का चैलेंज है वो बहुत ज़्यादा है और उसके अलावा जो बड़ा चैलेंज है वो मेंटल बैरियर्स का है। हमारी समाज में अब भी मेंटल बैरियर्स इतने हैं कि दे एक्सपेक्ट डिसेबल्ड पीपल मस्ट रिस्ट्रिक्ट एट होम और दे आर नॉट कैपेबल ऑफ डूइंग मच थिंग्स। सो वो एक मेंटल बैरियर भी ब्रेक करना था लोगों का, एक एनवायरमेंटल बैरियर भी ब्रेक करना था इंफ्रास्ट्रक्चर का। अवेयरनेस भी नहीं है। जो एक एबल बॉडीड एथलीट को फेलिसिटेट किया जाता है कैश अवार्ड से या जॉब से, दैट इज़ नॉट द केस फॉर द पैरा एथलीट्स। और साल 2022 के बीबीसी इंडियन स्पोर्ट्स वुमेन ऑफ द ईयर अवार्ड के 5 दावेदार हैं। वेटलिफ्टर मीराबाई चन्नू, कुश्ती खिलाड़ी साक्षी मलिक और विनेश फोगाट, बैडमिंटन खिलाड़ी PV सिंधु और मुक्केबाज निखत जरीन। और बीबीसी दुनिया में फिलहाल इतना है।